आइए दोस्तों हम जानते हैं कि हमें छींक क्यों आती है। दोस्तों आमतौर छींक पर तब आती है जब हमारी नाक के अंदर की झिल्ली किसी बाहरी पदार्थ के घुस जाने से खुजलाती है। नाक से तुरंत हमारे मस्तिष्क को संदेश पहुंचता है और वह शरीर की मांसपेशियों को आदेश देता है कि इस पदार्थ को बाहर निकालें। छींक जैसी मामूली सी क्रिया में कई मांसपेशियां काम करती हैं। पेट, छाती, डायफ्राम, वाकतंतु, गले के पीछे और यहाँ तक कि आंखों की भी ये सब मिलकर काम करती हैं और पदार्थ बाहर निकाल दिया जाता है। कभी कभी एक छींक से काम नहीं चलता तो कई छींकें आती हैं। जब हमें जुकाम होता है तब छींकें इसलिए आती हैं क्योंकि जुकाम की वजह से हमारी नाक के भीतर की झिल्ली में सूजन आ जाती है और उससे खुजलाहट होती है।